हेलो डियर स्टूडेंट्स, डॉक्टर बीरेंद्रस बायोलॉजी चैनल रे समस्त को स्वागत। आमे इंटरनल एग्जामिनेशन पाई सीरीज स्टार्ट कर सारिचे। तो समस्त जानिचंती हमर इंग्लिश पाई 20 मार्क रो इंटरनल एग्जामिनेशन हबो। ए 20 मार्क रे तुमर चारिटा चैप्टर आसीबो। गोटे होची माय ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज, आउट होची डैफोडिल, डॉक्टर स्वॉर्ड, आउट होची नाइटिंगेल एंड द रोज। तो स्टोरी भितरे आसी जीवो नाइटिंगेल एंड द रोज। तो यार एमसीक्यू कारण तुम माने जानिचो एमसीक्यू टा केते इंपोर्टेंट। नुआ पैटर्न अनुसार मैक्सिमम एमसीक्यू क्वेश्चन आसे। आ 20 मार्क रु 5टा आमर एमसीक्यू आसीबो। तो जो गुड़ा आमर इंटरनल रे आसीबो सेटा बोर्ड रे आसीबो नाही। तो वर्तमान आमे क्वेश्चन डेरी न कर देखिबा। पहले या पूर्व जो सीरीज गुड़ा आमे सारी सारिचे अदर चैप्टर गुड़ा जदि से गुड़ा देखि ना हो ए वीडियो रो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे दूची आ पिन कमेंट रे दे दूची जाई के देखि परिबो। आ टेलीग्राम रे जॉइन हो जाओ जल्दी जल्दी। लिंक अछि डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे आ पिन कमेंट रे। जदि पीडीएफ पाइबार अछि ताले टेलीग्राम रे मिल जिवो। तो फर्स्ट क्वेश्चन आमर क्वेश्चन अछि द स्टूडेंट डैश ए रेड रोज। पिले स्टूडेंट पचारछि द स्टूडेंट जो स्टूडेंट थिले तुम समस्त पढिछ नाइटिंगेल एंड द रोज। जदि पढिनो भी किछि असुविधा नै एति क्वेश्चन कर देले हे जिवो। आस्क्ड फॉर माने मागिले, रैन आफ्टर माने पछरे दौड़ले, स्क्रैम्बल्ड ना पैंग्ड इन। तो पिले यार राइट आंसर हबो द स्टूडेंट डैश ए रेड रोज पैंग्ड इन। पैंग्ड इन माने इमोशनल हे गेले। समस्त जानिछ पिले से जेतेबेले रेड रोज खोजिले कारण तांकर लवर को दवा पई जो कंडीशन टा रखिथिले लवर कौन मागिथिला रेड रोज मागिथिला। तो रेड रोज मागिथिला, रेड रोज से पाउ नथिले तो सेति पई पैंग्ड इन हे गेले। मन रखियो पैंग्ड इन माने इमोशनल हे कि दुखी हे गेले कारण तांको मिलु न थाए रेड रोज ना नहीं। तापर सेकंड क्वेश्चन इन द स्टूडेंट द नाइटिंगेल फाइंड्स डैश। पिले मन रखिबो इन द स्टूडेंट स्टूडेंट भितरे नाइटिंगेल कौन पाइला। पिले नाइटिंगेल ट्रू लव पाइला। मन रखिबो समस्त जानिछ केवल स्टूडेंट कर ट्रू लव टा किए बुझी पारथिला नाइटिंगेल ही बुझी पार नथिला। माने नाइटिंगेल ही बुझी पारथिला। किए बुझी पार नथिला सेटा मध्ये क्वेश्चन आसे। किए बुझी पार नथिला पिले पढिछ समस्ते कमेंट सेक्शन में जणी दियो से क्वेश्चन आसीबा आगु। तापर नेक्स्ट कहूची क्वेश्चन नंबर 3 द नाइटिंगेल सिंग्स ऑफ लव डैश। तो ऑफ ऑन हबो ना इन ए स्टेल ऑफ मेलांचोली ना हार्डनेस ऑफ एक्सटर्नल वर्ल्ड ना फॉर नाइट्स टुगेदर। पिले यार आंसर हबो फॉर नाइट्स टुगेदर। एइथिपाई तुमर आंसर लिखि देछि साइड रे कारण तुम पिला भूल करिवोनी। तो खाली क्वेश्चन रखिथिले तुम स्पेलिंग मिस्टेक करिवो केते कोन करिवो सेति आंसर सहित दे दिछि। आ यार पीडीएफ टेलीग्राम रे मिलि जिवो। टेलीग्राम रो नाम होछि डॉक्टर बीरेंद्रस बायोलॉजी ऑफिशियल। हमर जो चैनल ना सहित ऑफिशियल जोडी की सर्च करिवो नहले लिंक दे दिछि। ओके सेठी जाई जॉइन हे परिवो। द नाइटिंगेल सिंग्स ऑफ लव। तो ता माने नाइटिंगेल जो गीत गाइला केते समय गाइला फॉर नाइट्स टुगेदर माने पूरा राति सारा गाइला नाइटिंगेल। ओके तापरे लव इज डैश। ले मन रखो लव इज प्रीसियस वंडरफुल हबनी कि नाइस हबनी। लव इज प्रीसियस। प्रीसियस माने जहार मूल्य देई हबनी तो प्रीसियस सेटा कहे प्रीसियस। द बटरफ्लाई एंड लिजार्ड। एबे क्वेश्चन पचारथिल तुम माने किछ पूर्व पिले सेही क्वेश्चन आसिला। द बटरफ्लाई एंड लिजार्ड माने बटरफ्लाई आ लिजार्ड कौन कले प्रजापति आ जो लिजार्ड से कौन कले डैश द स्टूडेंट्स वीपिंग फॉर रेड रोज। जो स्टूडेंट कांदुथिले वीपिंग करुथिले रेड रोज पाई तो से कौन कले ई दी जण ताको देखि हसिले तो सेति पाई कोन हबो लुक डाउन हबोनी लाभ डाटा हबो। लाभ डाट त माने बटरफ्लाई आ लिजार्ड बुझी पारि नथिले जे स्टूडेंट करो ट्रू लव को किंतु ट्रू लव को के बुझिथिले नाइटिंगेल बुझिथिले। क्लियर हला लाभ डाटा हबो आंसर लाभ डाटा हसिले ताको ऊपर। ओके माने अपहास्य कले जोटा हमें कहि परिबा। तापरे द यंग स्टूडेंट सरो मूव द नाइटिंगेल टू। तो जो यंग स्टूडेंट कर सरो दुखटा यंग स्टूडेंट कर जो दुखटा नाइटिंगेल को कौन कला माने नाइटिंगेल को कंदे देला। तो सेति पई द यंग स्टूडेंट सरो मूव द नाइटिंगेल टू टीयर्स। टीयर्स तांको दुख तो करदिला एक्साइटमेंट हबनी कमिटमेंट हबनी। कमिटमेंट कौन करिवे दुखर तो कांदिबे तो टीयर करि देला तांको। ओके द रेस्पॉन्स ऑफ द फर्स्ट रोज ट्री टू द नाइटिंगेल्स अपील फॉर ए रेड रोज वाज। तामाने पिले नाइटिंगेल ए जो स्टूडेंट कर दुख को बुझी पाला तेणु से रेड रोज खोजी चलला। रेड रोज खोजी चलला जो फास्ट रेस्पॉन्स कौन थिला रोज ट्री रो। तो मन रखियो फास्ट रेस्पॉन्स सब रोज ट्री रो नेगेटिव थिला से दबा को मना कर देथिला। द रेस्पॉन्स ऑफ द फास्ट रोज ट्री टू द नाइटिंगेल्स अपील फॉर ए रेड रोज वाज नेगेटिव। नेगेटिव पॉजिटिव नो संगे संगे राजी ही नथिला। द वर्ड निप्ड मीनिंग। निप्ड रो मीनिंग कौन निप्ड रो मीनिंग होची डिस्ट्रॉयड। निप्ड रो मीनिंग होची डिस्ट्रॉयड पिले। नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा द कंडीशन सेट बाय द रोज ट्री ग्रोइंग बीनीथ द स्टूडेंट्स विंडो टू गिव द नाइटिंगेल ए रेड रोज वाज कौन भेरी टफ। ए भेरी टफ भेरी टफ माने बहुत कठिन थिला। कंडीशन जो रखिथिला जो कंडीशन कला की कंडीशन कला
ଦି କଣ୍ଡିସନ ସେଟ୍ ବାय ଦ ରୋଜ୍ ଟ୍ରି ଗ୍ରୋଇଂ ବିନିଥ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ। ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ ମାନେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟଙ୍କର ଝରକାର ତଳେ, ଝରକା ତଳକୁ ଗୋଟେ ଗଛ ଥିଲା, ଯୋଉ ରୋଜ୍ ଟ୍ରି ଥିଲା। ତ ସେ ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ ସହିତ ଗୋଟେ କଣ୍ଡିସନ ରଖିଲା ରୋଜ୍ ଟ୍ରିକୁ ଦବା ପାଇଁ, ମାନେ ରୋଜ୍ ଦବା ପାଇଁ, ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଦବା ପାଇଁ। ସେ କଣ୍ଡିସନଟା କ'ଣ ଥିଲା? ସେ କଣ୍ଡିସନ ଭେରି ଟଫ୍ ଥିଲା, ମାନେ ବହୁତ କଠିନ। ଓକେ, ତାପରେ ଦି ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ୍ସ ଡିସିସନ ଟୁ ଗେଟ୍ ଏ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ସାକ୍ରିଫାଇଂ ହର ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ଆଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଟୁ। ତ ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ ଯୋଉ ଡିସିସନ ନେଲା ଯେ ମୁଁ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଯେମିତି ହେଲେ ଆଣିବି ଏ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ମୋ ଜୀବନ ଚାଲିଯାଉ ପଛେ, ସାକ୍ରିଫାଇଂ ହର ଲାଇଫ୍ କହିଛି। ସାକ୍ରିଫାଇଂ ମାନେ ତ୍ୟାଗ ଦେଇଦବା, ତ୍ୟାଗ ଦେଇକି ଇଜ୍ ଆଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଟୁ। ତ ଇଜ୍ ଆଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଟୁ ପିଲେ ମନେ ରଖିବାର ଆନ୍ସର ହବ ସୁପ୍ରିମାସି ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଓଭର ଲାଇଫ୍। ତା ମାନେ ସୁପ୍ରିମାସି ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଓଭର ଲାଇଫ୍ ମାନେ ଲଭଟା, ପ୍ରେମଟା ଜୀବନ ଆଗରେ ତୁଚ୍ଛ। ମାନେ କ'ଣ? ସରି, ଜୀବନଟା ପ୍ରେମ ଆଗରେ ତୁଚ୍ଛ। ଓକେ, ଓଡ଼ିଆ କମ୍ପ୍ଲିଟ ଓଡ଼ିଆ ହଉନି ପିଲେ, ମୁଁ ତଥାପି ତୁମକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି। ତ ମାନେ ଲାଇଫ୍ ଆଉ ଲଭ୍ ଭିତରେ ଦେଖିଲେ ସୁପ୍ରିମ କିଏ, ବଡ଼ କିଏ? ସୁପ୍ରିମାସି ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଓଭର ଲାଇଫ୍। ତାମାନେ ଆମର ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ ଭାବୁଥିଲା ପ୍ରେମ ବଞ୍ଚୁ, ଜୀବନ ଚାଲିଯାଉ ପଛେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରେମ ବଞ୍ଚୁ। ଓକେ, ତ ସୁପ୍ରିମାସି ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଓଭର ଲାଇଫ୍, ସୁପ୍ରିମାସି ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଓଭର ଲାଇଫ୍, ଅଦର କିଛି ଗୁଡ଼ା ହବନି। ଓକେ, ଜାଣିପାରିଲ କ'ଣ ପାଇଁ ସାକ୍ରିଫାଇସ୍, ଯୋଉ ସାକ୍ରିଫାଇସ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲା ତାର ମିନିଂ କ'ଣ? ଦି ବଏଜ୍ ବିୟୁଟିଫୁଲ୍ ଆଇଜ୍ ଗେଭ୍ ଏ ସାଇନ୍ ଅଫ୍ କ'ଣ? ଦି ବଏଜ୍ ବିୟୁଟିଫୁଲ୍ ଆଇଜ୍, ଆଖି ଗୁଡ଼ା ସୁନ୍ଦର ଥିଲା ବୟଙ୍କର, କିନ୍ତୁ କ'ଣ ସାଇନ୍, କ'ଣ ସେ ସିମ୍ବଲାଇଜ୍ କରୁଥିଲା? ସ୍ୟାଡନେସ୍, କାରଣ ଦୁଃଖୀ ହେଇଯାଇଥିଲେ, ବୟ ଜଣକ ଦୁଃଖୀ ହେଇଯାଇଥିଲେ। ଦି ଟୋନ୍ ଅଫ୍ ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ୍ ଇଜ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ assurance. The tone of the nightingale is one of assurance. Disillusionment ହବନି, certainty ହବନି, doubt ହବନି। assurance ମାନେ ଗୋଟେ ଲାଗୁଥିଲା ହଁ ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ ମୋର ଦୁଃଖକୁ ବୁଝୁଛି, ମୋର ଲଭ୍ ପାଇଁ ସେ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଆଣିକି ଦେଇପାରିବ। ତ assurance ମାନେ ସିଓରିଟି, ଗୋଟେ ସିଓରିଟି ଦଉଥିଲା ଟୋନ୍। ଆମର ନାଇଟାଙ୍ଗେଲର ଟୋନ୍ଟା ସିଓରିଟି ଦଉଥିଲା କାହାକୁ? ବୟକୁ। ଦି ବୟ ଫେଲ୍ଟ ଦ୍ୟାଟ୍ ନାଇଟାଙ୍ଗେଲ୍ସ ୱାର୍ଡସ୍ ଆର୍ ଡ୍ୟାସ୍। ତ ପ୍ରାଗ୍ମାଟିକ ହବନି, ଆବ୍ୟୁଜ୍ଡ ହବନି, theoretical, theoretical। तो boy felt that the nightingale's words are theoretical। क्लियर ହେଲା? नेक्स्ट क्वेश्चन कहछि the nightingale responded to oak tree's request for singing her last song for him। तो आंसर हबो सेंटिमेंटली ना अफर्मेटिवली? अफर्मेटिवली, अफर्मेटिव माने पॉजिटिव पिले, अफर्मेटिवली। नाइटेंगेल रेस्पोंडेड टू ओक ट्रीज रिक्वेस्ट, माने ओक ट्री रो, ओक गछर रिक्वेस्ट को रेस्पोंड कला फॉर सिंगिंग हर लास्ट सॉन्ग फॉर हिम। माने नाइटेंगेल तार शेष गीत गाइबो कहा पाई? ओक ट्री पाई। सेटा केमिति? अफर्मेटिवली, अफर्मेटिव माने पॉजिटिवली। ओके, सरफुली नुहे, दुखरे नुहे, सेंटिमेंटली नुहे, इमोशनल हेकि नुहे। ओके, the student always thinks of dash, the student always thinks of reading book, book पाई नतला सबले love कथा भाबुतला, love। ओके, for love। next question, which one of the following statement is true? the nightingale sings for night, एटा true ना? it is a moonlight night, at last the nightingale sings the origin of love in her heart for of a boy and a girl, her life bloomed become thicker, sorry, her life blood become thicker। तो यार करेक्ट आंसर हबो इट ए मूनलिट नाइट। एटा मूनलिट नाइट थिला, तो मून देखा जाउतले से समय मूनलिट नाइट, एटा होची करेक्ट आंसर। नाइटिंगेल सिंग्स फॉर नाइट हबनी, सिंग्स फॉर नाइट्स हबनी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज फॉल्स? या भितर फॉल्स स्टेटमेंट कोटा? फॉल्स स्टेटमेंट जो द नाइटिंगेल हार्ट इज ऑलवेज फ्रॉम द थ्रोन। तो नाइटिंगेल रा हार्ट टा कंटारे भर्ती थिला, एटा ठीक भले लागुची कि नुहे? नाइटिंगेल्स हार्ट सेतिकी प्योर थिला बेली से स्टूडेंट रो लव को बुझी पारथिला। द नाइटिंगेल्स हार्ट इज ऑलवेज फ्रॉम थ्रोन, एटा हबो फॉल्स। ओके, फॉल्स पचाची कोटा? फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन बुझबा। नेक्स्ट क्वेश्चन पचाची, with the nightingale's song grow louder and louder, her song become more and more dash। पचाची जेतेबेले नाइटिंगेल रो सॉन्ग लाउड हैला, धीरे धीरे बढ़िला, तो सेटा कोन हैला, कोन देखेला? तो एठी आमे कोन देखिबा? मेलोडियस, मेलोडियस लागुतला ना मोनोटोनस, मोनोटोनस माने गोटिए टाइप रो लागुतला ना अबाउट द सोर्स ऑफ पैशन इन सोल ऑफ ए मैन एंड ए मेट। तो एटा हो पहिले करेक्ट आंसर सी, about the source of passion in the soul of a man and a maid। तो गोटे मनीषर जोटा आमर आत्मार, आत्मार पैशन विषय रे जना पड़ुथिला तार गीतरू। ओके,
तापरे द नाइटिंगेल सिंग्स ऑफ लव दैट इज सिंग्स ऑफ लव दैट इज एफेमेरल एफेमेरल माने पिले शॉर्ट टाइम एटा हबनी ट्रांसपेरेंट हबनी टाइमलेस दिस द नाइटिंगेल सिंग्स ऑफ लव दैट इज गीत जो गाउथला जो लव पाई सेटा कोन थिला टाइमलेस थिला टाइमलेस ओके द नाइटिंगेल्स लाइफ इज मार्क्ड बाय पिले मन रखियो सैक्रिफाइस नाइटिंगेल ता जीवन रे सब सैक्रिफाइस पाई थिला केमिति स्टूडेंट ता लव फुलफिल करू तो नाइटिंगेल्स लाइफ इज मार्क्ड बाय सैक्रिफाइस त्याग थिला नाइटिंगेल रो लाइफ रे द रोज द रोज द स्टूडेंट सीज इज द मोस्ट कौन सी द रोज स्टूडेंट सीज जो स्टूडेंट जो रोज पाइले देखिले सेटा कौन थिला ब्यूटीफुल थिला और रेडिश थिला कारण से रेड रोज ही खोजुतिले ओके नेक्स्ट क्वेश्चन द प्रोफेसर्स डॉटर डिस्कार्डेड द स्टूडेंट गिफ्ट ऑफ रेड रोज तो ये खोजी की जेतेबेले आनले स्टूडेंट माने प्रोफेसर को डॉटर कौन कहिथिले मु डांस करिवि तुम सहित जदि तुम रेड रोज आनिबो तो रेड रोज आनी देला पर कौन हला प्रोफेसर्स डॉटर डिस्कार्डेड माने प्रत्याख्यान कले ताको प्रत्याख्यान कले मु नेबिनी बोली डिस्कार्डेड द स्टूडेंट्स गिफ्ट ऑफ रेड रोज डैश रिलक्टेंटली एटा हबनी थॉटफुली भाबिकी आउटराइट माने किछि न भाबिकी बिले डायरेक्ट मु नेबी नाही तमे गोटे काहको जेमती पिले स्कूल रे गोटे जिंस दउथु से पूरा माने न देखि के मना कर दो तो आउटराइट कंप्लीटली मना कर देले कंप्लीटली ओके आउटराइट हो आंसर नेक्स्ट सी एपिटोमाइसेस रो मीनिंग कोन पिले एपिटोमाइसेस रो मीनिंग होची एपिटोमाइसेस माने से कौन एपिटोमाइसेस कले एपिटोमाइसेस डिटरमिनेशन एंड वैनिटी दीटा का आंसर पिले डिटरमिनेशन माने ताकर डिटरमिनेशन थिला मु ए कामटा करबी वैनिटी माने जहां भितरे किछि नथिबो खाली जगह तो वैनिटी सी एपिटोमाइसेस कौन एपिटोमाइसेस कले डिटरमिनेशन और वैनिटी को एपिटोमाइसेस कले क्लियर तापर नेक्स्ट क्वेश्चन होची एट लास्ट द स्टूडेंट रियलाइजेस दैट लव स्टैंड्स फॉर डैश लव स्टैंड्स फॉर फुलिशनेस माने लव होची गोटे बोका लव जे करंती सेटा होची गोटे बोकामीर परिचय ओके तापर नेक्स्ट क्वेश्चन होची ही रिकनसाइल्स हिमसेल्फ टू लाइफ डैश रिकनसाइल्स माने निजे निजको बुझे दवा पले ही कि स्टूडेंट निजे निजको बुझे देले ही रिकनसाइल्स हिमसेल्फ टू लाइफ डैश लाइफ रियलिटी माने लाइफ रो रियलिटी विषय लाइफ एक्चुअली कौन बोली से जेतेबेले झियो प्रत्याख्यान कर देला तांगर रेड रोज एते कष्ट रे आनला परे तो लाइफ रो रियलिटी से जानि पारले ओके तो एथि सहित पिले हमर 25 टा एमसीक्यू कंप्लीट हला नाइटिंगेल एंड द रोज केमिति लागला निश्चय कमेंट सेक्शन में जणेबो जदि भलो लागि थाए चैनल को सब्सक्राइब करके सांग मानक सहित शेयर करिया पय भूलिबो नाही आउ जदि पूर्व वीडियो गुड़ा देखिना ए वीडियो रो डिस्क्रिप्शन लिंक अछि जल्दी जाई चेक करो कंप्लीट करो थैंक्स फॉर वाचिंग ऑल द बेस्ट फॉर योर